कहा जाता है कि इस मंदिर में लगे पत्थरों को थमक पाने पर डमरू जैसी आवाज आती है। यह एशिया का सबसे ऊंचा शिव मंदिर है। यह मंदिर देवभूमि के हिमाचल प्रदेश के सोलन में स्थित है, जिसे जटोली शिव मंदिर के नाम से जाना जाता है। मंदिर की ऊंचाई लगभग 111 फुट है। भगवान शिव यहाँ आए थे और कुछ समय के लिए रहे थे। बाद में 1950 के दशक में स्वामी कृष्णानंद परमहंस नाम के एक बाबा यहाँ आए, जिनके मार्गदर्शन और दिशा निर्देश पर ही जटोली शिव मंदिर का निर्माण कार्य शुरू हुआ। हालांकि साल 1983 में उन्होंने समाधि ले ली, लेकिन मंदिर का निर्माण कार्य रुका नहीं, बल्कि इसका कार्य मंदिर प्रबंधन कमेटी देखने लगी। मंदिर को पूरी तरह तैयार होने में करीब 39 साल का समय लगा। करोड़ों रुपए की लागत से बने इस मंदिर की सबसे खास बात यह है कि इसका निर्माण देश विदेश के श्रद्धालुओं द्वारा दिए गए दान के पैसों से हुआ है। मंदिर के अंदर स्फटिक मणि शिवलिंग स्थापित है।